जिस तरह हालिया पिछले माह गुजरात में सैलाब ने और बड़ी तबाही की है पानी ने, तो गुजरात वेलफेयर फोरम और सीधा शफी फाउंडेशन, चूँकि दोनों NGOs की मैं ही नुमाइंदगी कर रहा हूँ, हम उस दिन से पहले दिन से लेकर अभी तक उन मुतासिरीन के साथ हैं। गाय बगाए हम उनको उनके घरेलू सामान दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं और दूसरी जो उनकी रिक्वायरमेंट है वो पूरी कर रहे हैं। आज हमने भी, आप देखते होंगे, ये सामान हमने तैयार किया हुआ है। तो आज कुछ दोस्त आए हैं, हम उनको उन फैमिलीज़ को आज दे रहे हैं सामान। तो मैं ऐसे गुजरात जो हमारे साथ ताउन करते हैं, सीधा शफी फाउंडेशन के प्लेटफार्म से या गुजरात वेलफेयर फोरम से, उनको मैं इंशाल्लाह पूरी यकीन दिलाता हूँ कि आपका एक एक पैसा हम पूरी अपनी जानदारी और आपके मानस समझ का खर्च कर रहे हैं। तो हमारे दूसरे प्रोजेक्ट के लिए भी दुआ करें और अपना तामन करें। बहुत शुक्रिया। स्पेशल मैं आज डिप्टी कमिश्नर गुजरात नूरुल एन कृषि साहबा का भी मशहूर हूँ। वो भी गाय बगाए हमारी दोनों फाउंडेशन के साथ भरपूर ताउन कर रही हैं और इंशाल्लाह ताला हम ऐसे ही गवर्नमेंट और प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत दूसरे प्रोजेक्ट को इंशाल्लाह मज़ीद इसमें तेज़ी लाने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया।